फ़ोन का सारे साउंड बंद हो गया रहेगा। तो आपने ये नोटिस जरूर किया रहेगा। जैसे कि अगर आप यूट्यूब वीडियो प्ले कर रहे हो या आपके फ़ोन में जैसे कि कोई भी ऑडियो प्ले कर रहे हो, अगर आपको कोई भी फ़ोन आता रहे तो आपको कोई भी साउंड जो कि सुनाई नहीं देने वाला है, क्योंकि आपको जो कि एक सेटिंग होता है, अगर आप उस सेटिंग को ऑफ कर देते हो, ऑन करने के बाद आपके फ़ोन में जो कि सारा साउंड ऑफ हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे मैं देखिए एक कोई भी वीडियो यहाँ पे प्ले करता हूँ, प्ले करने के बाद यहाँ पे देखिए साउंड नहीं आने वाला है, जिससे आपको क्या लगता है कि आपको फ़ोन का जो कि साउंड है, वो आपको स्पीकर है इस फ़ोन का वो ख़राब हो चुका है। लेकिन देखिए दोस्तों, आपको फ़ोन का प्रॉब्लम नहीं रहती है, आपको फ़ोन का सेटिंग का प्रॉब्लम होता है, जो कि बाई चांस हमारे जो कि करने से सेटिंग में जो कि गड़बड़ हो जाती है। तो कैसे आपको वो सेटिंग को आपको दोबारा कैसे ठीक करना है, उसी के बारे में मैं आपको बात करने वाला हूँ। तो जैसे कि आपको बता दूं जो दोस्तों, ये मेरा फ़ोन है वो सैमसंग गैलेक्सी J7 फ़ोन है। अगर इसके अलावा कोई भी अगर आपका सैमसंग का फ़ोन है या कोई भी फ़ोन है, बस आप जो मैं स्टेप यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, बस वो स्टेप आपको फॉलो करना है। फॉलो करने के बाद आपको सारी जो कि प्रॉब्लम साउंड का ठीक हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको आ जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जब आप आओगे तो यहाँ पे आपको देखिए नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पे आ जाने के बाद यहाँ पे आपको देखिए एक सेटिंग का ऑप्शन देगा, जिसमें आपको एक्सेसिबिलिटी लिखा हुआ रहेगा। तो सेटिंग में जब आप आओगे तो यहाँ पे आपको देखिए नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पे आ जाने के बाद यहाँ तो एक्सेसिबिलिटी पे आपको क्लिक कर देना है। एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखिए सेकंड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे एक ऑप्शन दे रहा है हियरिंग का, तो आपको ये क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन ऑन है, जिसमें आपको लिख रहा है टर्न ऑफ ऑल साउंड। ये ऑन हो जाने के बाद आपका सारा साउंड जो कि ऑफ हो जाता है। जैसे आप इसे ऑन कर दोगे, सॉरी ऑफ कर दोगे, तो आपको देखिए साउंड है दोबारा चालू हो चुका है। तो यहाँ से देखिए आपके फ़ोन का प्रॉब्लम हुआ रहता है, जिससे आपका सारा साउंड आपका ऑफ हो जाता है। तो ये सेटिंग करने के बाद आपको देखिए सारा प्रॉब्लम जो कि साउंड के ऊपर है, आपको सारा प्रॉब्लम ठीक हो गया रहेगा। आई होप कि आपको सारी चीज़ समझ में आ गया रहेगा, कैसे आपको जो कि आपके फ़ोन के प्रॉब्लम को कैसे आपको ठीक करना है। तो थैंक यू दोस्तों, मेरे वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें।